रेनू बखेल आप सबका स्वागत करती हैं। देखो मैं आप काढ़ा बनाने जा रही हूँ। ये सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही लाभदायक है, क्योंकि इससे मेरी मम्मी बनाती थी, उसी से मैंने ये सीखा है। ये इधर पानी उबल आ गया है। पानी इतना खौल जाए बहुत अच्छी तरह से, तभी इसमें चाय पत्ती डालेंगे। तब तक इधर पानी खौल रहा है, तो मैं चाय पत्ती ला के डालती हूँ। ये पानी में कितना अच्छा खौल गया। जितना पानी खौल जाएगा उतना ही काढ़ा उतना ही अच्छा बनेगा। अब मैं खौलते हुए पानी में चाय पत्ती डालती हूँ। चाय पत्ती थोड़ी सी डाल दी थी, बस थोड़ी सी। तब तक ये इसको फुल फ्लेम में चलने दीजिए। इसको खौला देती है। खोलते खोलते तब तक मैं अदरक कूट लेती हूँ। अदरक, काली मिर्च। आप लोग कहेंगे काली मिर्च क्यों? काली मिर्च मतलब इससे जुकाम बहुत जल्दी जाता है। और अदरक को मैं कूट लेती हूँ, और काली मिर्च को भी। ज़्यादा नहीं, 4-5 दाना लीजिए काली मिर्च की। उसको अच्छे से कूट लेती हूँ। इस तरह से कूटिए, बिल्कुल बारीक बारीक हो जाए, मतलब इसका रसा तक तो आ जाए, इतना कूटना है। रेनू बखेल आप सबका स्वागत करती हैं। देखो मैं आप काढ़ा बनाने जा रही हूँ। ये सर्दी जुकाम के लिए बहुत ही लाभदायक है, क्योंकि इससे मेरी मम्मी बनाती थी, उसी से मैंने ये सीखा है। ये इधर पानी उबल आ गया है। पानी इतना खौल जाए बहुत अच्छी तरह से, तभी इसमें चाय पत्ती डालेंगे। तब तक इधर पानी खौल रहा है, तो मैं चाय पत्ती ला के डालती हूँ। ये पानी में कितना अच्छा खौल गया। जितना पानी खौल जाएगा उतना ही काढ़ा उतना ही अच्छा बनेगा। अब मैं खौलते हुए पानी में चाय पत्ती डालती हूँ। चाय पत्ती थोड़ी सी डाल दी थी, बस थोड़ी सी। तब तक ये इसको फुल फ्लेम में चलने दीजिए। इसको खौला देती है। खोलते खोलते तब तक मैं अदरक कूट लेती हूँ। अदरक, काली मिर्च। आप लोग कहेंगे काली मिर्च क्यों? काली मिर्च मतलब इससे जुकाम बहुत जल्दी जाता है। और अदरक को मैं कूट लेती हूँ, और काली मिर्च को भी। ज़्यादा नहीं, 4-5 दाना लीजिए काली मिर्च की। उसको अच्छे से कूट लेती हूँ। इस तरह से कूटिए, बिल्कुल बारीक बारीक हो जाए, मतलब इसका रसा तक तो आ जाए, इतना कूटना है। इतना अच्छा काढ़ा खौल रहा है। मैं इसको छान लेती हूँ। देखिए ये बनकर तैयार हो गया है।
गैस मैंने ऑफ कर दी और मैं देख कलर भी कितना अच्छा आ गया काढ़ा का। मैं इसको छान लेती हूँ। आप लोग कहेंगे कि इसमें दूध नहीं डाला, पर बिना दूध के ये काढ़ा पियो तो जुकाम खांसी बुखार इससे सब दूर हो जाता है। ये सीक्रेट बात मैं इसलिए बता रही हूँ आपको, ये मेरी मम्मी ने मुझे बताया था। चलो मैं देखती हूँ काढ़ा तैयार हो रहा है। देखिए फ्रेंड, ये काढ़ा कितना अच्छा धुआं फेंक रहा है, एकदम बढ़िया परफेक्ट बना है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। धन्यवाद।